मेरा नाम है दीपांशु राजपाल और मेरे नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो गाइस मैं आज जा रहा हूँ हमारे थोड़े घर से थोड़ी दूर बाइक की सर्विसिंग करानी है। क्योंकि भाई बाइक से आप वो तो अकेले भी घूम सकते हो, फ्रेंड्स के साथ भी घूम सकते हो, कई ट्रिप बना सकते हो, तो बहुत मजा आता है बाइक से घूमने का। बाइक से घूमने का मुझे बहुत शौक था, तो मैंने फिलहाल तो चालू कर दिया है अभी से घूमना, आज से ही बस सर्विसिंग से। वैसे तो कोई घूम नहीं पाता क्योंकि काम वाम में इतने बिजी हो जाते हैं ना अपन, तो घूम नहीं पाते बाइक से, तो इसलिए बहुत मजा आता है यार। लाइफ का एंजॉय करना चाहिए यार, घूमो बढ़िया मस्त लाइफ का, किसी दिन राइड बनाओ बढ़िया, निकल जाओ घर से बढ़िया बाइक उठा के और अच्छे से पूरी सेफ्टी के साथ। सेफ्टी गियर्स वगैरह जरूर पहनिएगा, हेलमेट वगैरह। वैसे तो मेरे पास राइड गियर्स अभी कुछ भी नहीं है, पर मैं सर्विसिंग कराने जा रहा हूँ तो हेलमेट बहुत है भी मेरे लिए, कि मेरी फर्स्ट राइड है और लॉन्ग राइड भी नहीं है ज़्यादा, इसलिए। जिंदगी बहुत हसीन है, सिर्फ रास्तों का मजा लीजिए, मंजिल तो मिल ही जाएगी। आप घर से तो निकलिए, आपको कुछ करना है लाइफ में तो सोचो मत ज्यादा, बस कुछ अच्छा काम करना है, कुछ अपना जिंदगी में कुछ बनना है तो यार सिर्फ ध्यान दो अपनी लाइफ पे। आगे बिल्कुल आगे आप प्रयास करते रहो तो वो जरूर हासिल कर लेते हो। गाइस व्यू कितने हरे भरे, हरियाली हरियाली, पेड़ लगाएं जीवन बचाएं। पेड़ तो लगाने ही चाहिए आपको, पौधा जरूर लगाएं अपने घर आसपास, खेत में पौधे जरूर लगाएं। हरियाली बहुत ही शानदार व्यू है। और आप में से बताइएगा कौन कौन बाइक राइड पे जाना पसंद करता है, बाइक राइड कौन कौन करता है, आप में से कमेंट में लिख के। अब देखिए, ये देखिए कितना रोड भी अच्छा है, ऐसे रोड पे मजा आ जाता है। पर क्या बाइक को ज्यादा भगाना नहीं चाहिए, बाइक को नॉर्मली चलाते भाई, आराम आराम से जाओ, क्या दिक्कत है।